The straight line motion could be motion could be with no acceleration. So we may have a straight line motion in which we have no acceleration at all. So it could be a straight line motion with no acceleration. It could be straight line motion with uniform acceleration and it could be a straight line motion with non uniform acceleration. So we may have a straight line motion with no acceleration, with uniform acceleration, and with non-uniform acceleration. So these are the three types of straight line motion. So first of all, if we have, we should write straight line motion with no acceleration. Motion with no acceleration. So if we have a straight line motion with no acceleration, then it means that if acceleration is zero, then the only equation that we can apply is distance is equal to speed into time. Beta, this is the equation that you studied in your O level. Dekhe, hamare paas jo equation hai na, distance is equal to speed into time. Isko aapne O level mein yun padha tha. D is equal to V into T. प्रॉब्लम ये होता है कि बच्चे ये वाली इक्वेशन हर जगह पे अप्लाई करना शुरू कर देते हैं. ये वाली इक्वेशन हर जगह पे अप्लाई नहीं हो सकती. ये इक्वेशन सिर्फ तब अप्लाई हो सकती है अगर ओनली इफ एक्सेलरेशन इज जीरो. सो यू कैन ओनली अप्लाई दिस इक्वेशन इफ एक्सेलरेशन इज जीरो. तो जीरो एक्सेलरेशन के साथ यू कैन अप्लाई दिस इक्वेशन, अदरवाइज यू कैन नॉट अप्लाई दिस इक्वेशन. तो अगर एक्सेलरेशन होगा फिर ये इक्वेशन नहीं लगेगी. ठीक है जी बेटा, यहां तक क्लियर कि d इज इक्वल टू vt सिर्फ कब लगानी है? जब एक्सेलरेशन नहीं होगा. हाँ, जब एक्सेलरेशन होगा फिर ये इक्वेशन नहीं लगेगी. अब हम चलते हैं अगले पेज पे. इफ the motion has a uniform acceleration, then if the motion has a uniform acceleration, then अगर यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन होगा, इन दैट केस इफ द मोशन हैज अ यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन इफ ए इज यूनिफॉर्म. अच्छा, व्हाट इज मीन बाय यूनिफॉर्म? इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन करने की जरूरत है. एक्सेलरेशन हैज यूनिफॉर्म का मतलब है एक्सेलरेशन हैज नो चेंज ऑफ
magnitude or direction. If acceleration has no change of magnitude or direction, then what would be the situation? अगर acceleration का magnitude और direction change नहीं हो रहा, तो उस case में what would be the situation? So we should write the velocity of an object changes from u to v in time t, then if the velocity of the object changes from v to u, u to v in time t, then अगर acceleration change होता है uniformly और velocity change होती है u से v, if the velocity of the object changes from u to v in time t, then और एक और बात, in time t and the acceleration is uniform, then the acceleration A is uniform, then in that case, on the y-axis, we have velocity in the unit of meter per second. On the x-axis, we have time in the units of second. And if the velocity changes from a value of u to a value of v, in our time t, given that the acceleration is uniform, so the velocity changes from u to v and the acceleration is uniform, in that case the graph is straight line because the acceleration is uniform. ठीक है जी बेटा, अब इस ग्राफ का नेहा बेटा यहाँ तक क्लियर है? जी सर. अच्छा अब आप मुझे बताएं कि अगर हम स्पीड टाइम ग्राफ की बात करते हैं, वेलोसिटी टाइम की, तो उस ग्राफ का एरिया क्या होता है? अगर हम कहें जी एरिया ऑफ स्पीड टाइम ग्राफ, is equal to distance. Area of speed time graph is equal to distance, and the slope of speed time graph is equal to acceleration, that is A. So the area of speed time graph is acceleration, that is A, sorry, slope, and the area is the distance. तो बेटा अगर हम इस ग्राफ का कैलकुलेट करते हैं स्लोप, ये एक्सलेशन का वैसे भी हमें पता है कि फॉर्मूला क्या होता है, v माइनस u ओवर t. बेटा ये फॉर्मूला आपने पढ़ा हुआ है ओ लेवल में? जी सर. तो
एक्सेलरेशन का फॉर्मूला होता है चेंज ऑफ वेलोसिटी ओवर टाइम। अच्छा, उसके बाद अगर देखा जाए डिस्टेंस क्या होगा इस ग्राफ का एरिया, डिस्टेंस होगा इस ग्राफ का एरिया। तो इस ग्राफ का जो एरिया होगा वो होगा डिस्टेंस। तो इन दैट केस द डिस्टेंस विल बी द एरिया ऑफ द ग्राफ। तो इसका जो डिस्टेंस होगा वो होगा एरिया ऑफ द ग्राफ। इन दैट केस अगर हमें चाहिए डिस्टेंस तो हम एरिया फाइंड करेंगे, और अगर हमें चाहिए एक्सेलरेशन तो वो होगा चेंज ऑफ वेलोसिटी ओवर टाइम। बच्चों समझ आ गई यहां तक? यस सर। अच्छा, अब इस ग्राफ का एरिया क्या होगा अगर हम कैलकुलेट करते हैं? तो ट्रेपीजियम है ना, तो इस ट्रेपीजियम का एरिया क्या होगा? इस ट्रेपीजियम का एरिया होगा, इट वुड बी द एरिया ऑफ ट्रेपीजियम वुड बी, चलें जी इसका जो एरिया होगा दैट वुड बी 1/2 इनटू, अच्छा इसकी जो हाइट बनेगी ये हो गया टी, और सम ऑफ पैरेलल साइड्स होंगी ये यू हो गया और ये वी हो गया। सम ऑफ पैरेलल साइड्स आर यू एंड वी, और जो टाइम हो गया वो टी हो गया। तो इस ग्राफ का जो एरिया बनेगा दैट वुड बी 1/2 इनटू यू प्लस वी इनटू टी। तो इस ग्राफ का जो एरिया बन जाएगा वो बन जाएगा एरिया इज इक्वल टू यू प्लस वी होल ओवर टू इनटू टी। सो द डिस्टेंस वुड बी, ये डिस्टेंस का फॉर्मूला हो गया और वो एक्सेलरेशन का फॉर्मूला हो गया। बेटा कर लिया यहां तक कॉपी? जी सर। अब हमारे पास दो फॉर्मूले बन गए मेनली, वन ऑफ देम इज फॉर एक्सेलरेशन, दैट इज वी माइनस यू ओवर टी, एंड द अदर फॉर्मूला इज डिस्टेंस इज इक्वल टू द एवरेज स्पीड v plus u over 2 और into हो गया t। So बाकी जितने भी फार्मूले हैं वो बनेंगे इन दो फार्मूले से, ठीक है जी। अब अगर एग्जामिनर आपसे ये क्वेश्चन पूछे, क्वेश्चन लिखो यूज a इज इक्वल टू v माइनस u ओवर t एंड S is equal to V plus U over 2 into T to show that use A is equal to V minus U over T and S is equal to V plus U over 2 into T to show that S is equal to UT प्लस हाफ ए टी स्क्वायर। बेटा इस फॉर्मूला में एस क्या है, यू क्या है, टी क्या है और ए क्या है? बेटा इस फॉर्मूला में एस है डिस्टेंस, अच्छा इस फॉर्मूला में यू है इनिशियल स्पीड, इस फॉर्मूला में टी है टाइम, और इस फॉर्मूला में ए है एक्सेलरेशन। सो डिस्टेंस, इनिशियल स्पीड और ये टाइम और ये एक्सेलरेशन, ठीक है जी। सर अब अगर हम डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट का वर्ड नहीं यूज करते यहाँ पे? बेटा स्ट्रेट लाइन मोशन में आप मुझे बताएं डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट सेम होगा या डिफरेंट होगा अगर मोशन स्ट्रेट लाइन हो? अगर कर्व पाथ हो आप ये लिख लेना, नोट करके लिख लें, नोट
डिस्टेंस एंड डिस्टेंस एंड डिस्प्लेसमेंट विल बी सेम डिस्टेंस एंड डिस्प्लेसमेंट विल बी सेम फॉर अ स्ट्रेट लाइन मोशन. तो बेटा अगर स्ट्रेट लाइन मोशन होगा तो डिस्टेंस भी वही होगा और डिस्प्लेसमेंट भी वही होगा. समझ आ गई बेटा? जी सर, थैंक यू. अच्छा अब देखें, अब अगर हम इस फॉर्मूला को ऑब्जर्व करते हैं, इसमें क्या मिसिंग है बेटा? सर, फाइनल स्पीड. फाइनल स्पीड मिसिंग है. तो जब फाइनल स्पीड मिसिंग होगी ना, तो पता है हम क्या करेंगे, पहले इक्वेशन में से फाइनल स्पीड को सब्जेक्ट बना के दूसरे इक्वेशन में पुट कर देंगे. अच्छा नेहा बेटा, जो आपने पार्ट मिस किया है, मुझे सिर्फ वो करवाना है या आपको पूरा काइनेमेटिक्स करवाना है? जो आपने मिस किया अगर वो हो जाए तो उसके आगे फिर आप कवर कर लेंगी या नहीं कर सकेंगी? सर, मैं कोशिश करती हूँ, लेकिन मैंने वो जो क्लासेस अटेंड की थी वो मुझे उनमें कुछ खास समझ नहीं आया था, क्योंकि मुझे शुरू का पार्ट भी नहीं आता था. अच्छा, मतलब आपने जब शुरू का पार्ट मिस किया तो उसके बाद आप कुछ समझ ही नहीं पाई, आप यूं कह रही हैं. जी सर. चलें, जो आपने मिस किया था वो मैं आपको करवा दूंगा, और फिर उसके बाद दोबारा मैं आपको दूंगा वहां से आगे के रिकॉर्डेड लेसन. तो फिर आप ट्राई करेंगी, ठीक अगर फिर भी ना हुआ तो फिर मैं आपको दोबारा से फिर से कराऊंगा. अच्छा आप ठीक देखें, है सर. अब इस इक्वेशन में वी मिसेंगे, तो मेथड ये होता है कि पहली इक्वेशन में से वो सब्जेक्ट बना के दूसरी में पुट करेंगे. अगर हम इक्वेशन लिखते हैं ए इज इक्वल टू वी माइनस यू ओवर टी, और दूसरी इक्वेशन है जी एस इज इक्वल टू वी प्लस यू ओवर टू इंटू टी, तो हमने करना क्या है, हमने पहली इक्वेशन में से वी को सब्सटीट्यूट करना है दूसरी इक्वेशन में. तो हमने करना यह है कि वी को कर देना है सब्सटीट्यूट. तो इसका हम लिखेंगे सब्स्टिट्यूट वी. तो हमने फर्स्ट इक्वेशन में से वी को सेकेंड इक्वेशन में सब्स्टिट्यूट कर देना है. ठीक है जी, अब अगर हम वी को फर्स्ट इक्वेशन में सब्जेक्ट बनाते हैं तो क्या बन जाएगा? तो ये बन जाएगा ए टी इज इक्वल टू वी माइनस यू, तो उस हिसाब से ये बन जाएगा ऑब्वियसली ए टी प्लस यू इज इक्वल टू वी. ये बन जाएगा ए टी प्लस यू इज इक्वल टू वी. तो अब अगर हम ये सब्सटीट्यूट करते हैं सेकेंड इक्वेशन में तो ये क्या बन जाएगा? ये बन जाएगा एस इज इक्वल टू वी प्लस यू होल ओवर टू इंटू इट वुड बी टी. अब अगर हम v की जगह उसकी वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर दें तो क्या बन जाएगा? तो v की जगह अगर हम उसकी वैल्यू सब्स्टिट्यूट करेंगे तो ये बन जाएगा s इज इक्वल टू ए टी प्लस यू होल ओवर टू और इनटू हो जाएगा t. बेटा समझ आ रही है ये बात? जी सर. अच्छा अब अगर हम इसको सिंप्लीफाई करते हैं क्या बन जाएगा फाइनली? ये बन जाएगा एस इक्वल टू टू यू प्लस ए टी होल ओवर टू इंटू टी. सो द फाइनल फॉर्म इज एस इक्वल टू टू यू टी प्लस ए टी स्क्वेयर होल ओवर टू. अब अगर हम इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो क्या बन जाएगा? ये बन जाएगा एस इक्वल टू टू यू टी ओवर टू प्लस ए टी स्क्वेयर ओवर टू.
टू यू टी ओवर टू प्लस ए टी स्क्वेयर ओवर टू, ठीक है जी। अब अगर हम इसको फर्दर सिंप्लीफाई करते हैं तो क्या बन जाएगा, एस इक्वल टू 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 से कट गया तो दिस वुड बिकम यू टी प्लस हाफ ए टी स्क्वेयर। बेटा कॉपी कर लिया यहां तक? जी सर। ठीक है, ये एक इक्वेशन हो गई। अब अगला क्वेश्चन आप खुद करेंगी, ये है जी यूज ए इज इक्वल टू वी माइनस यू ओवर टी एंड एस इज इक्वल टू वी प्लस यू होल ओवर टू इंटू टी टू शो दैट एस इज इक्वल टू वी टी माइनस हाफ ए टी स्क्वेयर। सो यूज दिस दीज टू इक्वेशंस टू शो दिस। तो अब इसमें हमने ये करना है। अच्छा आप देखें फाइनल इक्वेशन में व्हाट इज मिसिंग, इनिशियल स्पीड सर। हाँ बेटा फाइनल इक्वेशन में यू मिसिंग है, तो क्योंकि फाइनल इक्वेशन में यू मिसिंग है इसलिए हम पहली इक्वेशन से यू को सेकंड इक्वेशन में सब्स्टिट्यूट कर देंगे। तो इन दैट केस हम पहली इक्वेशन में से यू निकालेंगे उसको सब्स्टिट्यूट करेंगे दूसरी इक्वेशन में, तो ये बन जाएगा ए इज इक्वल टू वी माइनस यू ओवर टी। अब पहली इक्वेशन में से यू निकाल के हमने दूसरी इक्वेशन में सब्स्टिट्यूट करना है, तो इट वुड बी ए टी इज इक्वल टू वी माइनस यू, बेटा यू को सब्जेक्ट बना लें क्या बनेगा, यू इज इक्वल टू वी माइनस ए टी। बेटा आती है समझ? जी सर। अच्छा अब अगर हम इसको सब्स्टिट्यूट करते हैं यू की जगह पे तो ये बन जाएगा एस इज इक्वल टू वी प्लस यू ओवर टू इनटू हो जाएगा टी। अब अगर हम यू को सब्स्टिट्यूट करते हैं क्या बन जाएगा, एस इज इक्वल टू वी प्लस यू की जगह पे आ जाएगा वी माइनस ए टी और डिवाइडेड बाय टू और इनटू हो जाएगा टी। सो द फाइनल फॉर्म वुड बी एस इज इक्वल टू टू वी माइनस ए टी होल ओवर टू इंटू टी। सो दिस वुड बी एस इज इक्वल टू टू वी टी माइनस ए टी स्क्वेयर होल ओवर टू। तो फाइनली जो टू है वो डिवाइड हो जाएगा तो क्या बन गया जाएगा एस इज इक्वल टू टू वी टी ओवर टू माइनस ए टी स्क्वेयर ओवर टू। सो द फाइनल इक्वेशन वुड बी एस इज इक्वल टू वी टी माइनस हाफ ए टी स्क्वेयर। तो एस इज इक्वल टू वी टी माइनस हाफ ए टी स्क्वेयर, दिस वुड बी द फाइनल इक्वेशन वी हैव टू प्रूव। बेटा कर लिया कॉपी? यस सर। अच्छा ये हो गई फोर इक्वेशंस, अब फिफ्थ इक्वेशन पे आ जाए। फिफ्थ इक्वेशन है जी, आप लिखेंगे यूज ए इज इक्वल टू वी माइनस यू ओवर टी एंड v plus u over 2 into t to show that। अच्छा use a is equal to v minus u over t and s is equal to v plus u over 2 into t to show that। ये फातिमा उसको कहो इसको ले लेना, इधर आओ जुनैरा मेरे पास आओ।
सॉरी बेटा, ये मेरी 2.5 ईयर की बेटी है, वो रो रही है बाहर. नहीं सर, कोई बात नहीं। अच्छा, एंड यूज ए इज इक्वल टू वी माइनस यू ओवर टी, एंड एस इज इक्वल टू वी प्लस यू ओवर टू इंटू टी टू शो दैट. अब हमने शो क्या करना है, टू शो दैट 2as is equal to v square minus u square. ठीक. मुझसे एक बार एक बच्चे ने पूछा था कि अगर बंदा अच्छा फिजिक्स टीचर हो या कोई अच्छी डिग्री कर दे तो व्हाट काइंड ऑफ फीलिंग अ पर्सन हैज. तो मैंने उसको बच्चे को ये बताया था, एंड दिस इज अ फैक्ट, कि द स्ट्रॉन्गेस्ट एंड द बेस्ट फीलिंग इज व्हेन यू हैव डॉटर्स. तो मेरी जब से बेटियां हुई है ना, यू हैव नो आइडिया कि एक बाप और बेटी का मतलब रिलेशन किस तरह का होता है. तो मेरी जब मेरी दो बेटियां हैं, एंड मतलब मैं क्या बताऊं कि बेटी जो है उसकी कैसी फीलिंग होती है. आज वो सुबह गिर भी गई थी, तो इनकी वजह से तो मैं हर वक्त टेंशन में आ जाता हूँ. So बेटियां cute. जो होती है ना, नहीं बेटियां जो होती हैं दे आर मतलब यू कैन से दैट मैंने अच्छे नंबर लिए, फिर अच्छी डिग्री की, ठीक है, मैं मतलब यूईटी से इंजीनियरिंग वगैरह सारा कुछ. लेकिन जो सबसे स्ट्रॉन्ग फीलिंग होती है वो तब होती है जब आपकी बेटी होती है, वो आपको आके डेरा डेरा करके हग करती है एंड ऑल दैट. अब सुबह मैं इनको छोड़ने जाता हूँ तो मेरी जो बेटी है वो मुझे कहती है कि डेरा आप मेरी एक बात मानेंगे. मैं कहता हूँ यस बेटा. तो कहती है आई वॉन्ट टू पंच ऑन योर फेस. तो वो फिर मुझे पंच करती है, और इतना लाइक मैं अब क्या बताऊँ, बाप और बेटी का और तरह का रिलेशन होता है. So cute, sir, mashallah. And I should tell all of you, मतलब ये क्लास में भी मैंने एक बार शायद बात की थी कि जो अब्बू होते हैं ना उनका बेटियों के साथ बहुत ज़्यादा लगाव होता है, जो फादर होते हैं स्पेसिफिकली. अच्छा, 2as is equal to v square minus u square. अच्छा, अब अगर हम इसको शो करते हैं तो इसको शो करने के लिए हमें अच्छा बेटा आप बताएं कि इस फाइनल इक्वेशन में व्हाट इज मिसिंग. सर टाइम, तो फिर इसको सब्जेक्ट बनाएंगे. हाँ बेटा, फाइनल इक्वेशन में ना टाइम मिसिंग है. तो समथिंग दैट इज मिसिंग इज टाइम. तो इस फाइनल इक्वेशन में टाइम इज मिसिंग, तो हम टाइम को सब्जेक्ट बनाएंगे. दैट वुड बिकम टी इज इक्वल टू वी माइनस यू ओवर ए. सो इन द फाइनल इक्वेशन टी इज इक्वल टू वी माइनस यू ओवर ए, विल सब्स्टिट्यूट दिस इन टू द अदर इक्वेशन. That is s equal to v plus u over 2 into v minus u over a. So finally it would become s equal to beta, if we multiply v plus u and v minus u, what it would become. Dada ji beta, mujhe aapka mobile chahiye. इधर आओ, पहले डेरा के पास हो. ये मेरी सबसे बड़ी बेटी है, आपको नजर आ रही है. इधर डेरा के पास की करो. ओहो, क्या कर रही हो? डेरा को छली नहीं खिलाओगी? ये अब इस तरह कौन करता है? अच्छा आ जाओ, ले जाओ, ले जाओ. अच्छा आ जाओ, ले जाओ. फादी के ऊपर गुस्सा आया हुआ है. मेरे ऊपर तो नहीं आया हुआ ना, नहीं. मुझे तो पंच नहीं करना. You want to punch? No. No, acha le jao. High five. So cute, mashallah. Yes. Acha chalo beta, aage continue karte hain. Acha aap dekhen. S is equal to v plus u into v minus u. Beta, ye ban jayega v square minus u square over 2a. To iski jo final form hogi, that would be 2as. is equal to v square minus u square. Now beta, we have five equations in total. The first equation, the second equation, the third equation, the fourth equation, and the fifth equation. The first equation was a is equal to v minus u over t. The second equation, acha isko rearrange karke bhi likhte hain. इसको कभी कभी v को सब्जेक्ट भी बना देते हैं, फिर ये बन जाता है v is equal to u plus at. Second equation was s is equal to, अच्छा दो equations basic थी, बाकियों की उनसे derivation हुई थी और हमने substitution की है.
और जो फाइनल इक्वेशन में मिसिंग होता है उसको सब्स्टिट्यूट करते हैं. अब बेटा यहां तक क्लियर है आपको? जी सर. ओके बेटा, अच्छा आप देखें, एस जो है वो इक्वल है जी वी प्लस यू ओवर टू इंटू टी के. द थर्ड इक्वेशन वुड बी एस इज इक्वल टू यू टी प्लस हाफ ए टी स्क्वायर. फोर्थ इक्वेशन इज एस इज इक्वल टू वी टी माइनस हाफ ए टी स्क्वायर. द फिफ्थ इक्वेशन इज टू ए एस इज इक्वल टू वी स्क्वायर माइनस यू स्क्वायर. व्हाट इज द कंडीशंस टू अप्लाई ऑल दीज इक्वेशंस? अच्छा बच्चे ना दो चीजों को मिक्स करते हैं, मैं बात करता हूँ एक्सप्रेशन की और बच्चे कभी कभी ना उसको पाथ समझ लेते हैं. ये बात क्लियर होनी चाहिए, ये इक्वेशंस स्ट्रेट लाइन पाथ पे भी एप्लीकेबल हैं, कर्व पाथ पे भी एप्लीकेबल हैं, एज लॉन्ग द एक्सप्रेशन इज यूनिफॉर्म. तो नेहा बेटा, इज इट पॉसिबल कि कर्व पाथ हो और फिर भी जो है एक्सप्रेशन यूनिफॉर्म हो? क्या कर्व पाथ पे यूनिफॉर्म एक्सप्रेशन हो सकता है या नहीं हो सकता? सर नहीं हो सकता. कर्व पाथ पे यूनिफॉर्म एक्सप्रेशन हो सकता है? लेट मी गिव एन एग्जांपल फॉर दैट. देखें, एक वाटर पाइप है, ठीक है, और ये हमने लगाया हुआ है एक रीजन में जहां पे हवा नहीं है, एन एयर फ्री रीजन. तो इस वाटर पाइप में से जो वाटर का पाथ बन रहा है, इट इज कर्व पाथ लाइक दिस, और किसी भी पॉइंट पे द ग्रेविटी इज एक्टिंग डाउनवर्ड्स. सो the gravity is acting downwards, so this is the acceleration due to gravity or gravity that is acting downwards. huriya beta mujhe mera phone to dikha do ek second beta. huriya beta usse kaho mera phone dikha de ek minute. acha ye ho gaya. the other example is motion in a circle. When you have motion in a circle, the acceleration is directed towards the center. अच्छा बेटा, यहाँ पे अब ना इक्वेशन ऑफ मोशन नहीं लगती, बताएं क्यों? जल्दी से बेटा, यहाँ पे नहीं लगती. सर यहाँ पे यूनिफॉर्म नहीं है एक्सेलरेशन, इसलिए यही बात है. तो अगर एक्सेलरेशन यूनिफॉर्म हो तो इक्वेशंस ऑफ मोशन अप्लाई हो जाती हैं, मतलब ना डायरेक्शन चेंज करे और ना वैल्यू चेंज करे. तो इट्स अबाउट एक्सेलरेशन. फर्स्ट वाले में हो जाएगी और सेकंड वाले में नहीं होगी, राइट? जी जी बेटा बिल्कुल. अब आपको समझ आ गई कि इवन अगर पाथ कर्व भी हो तो भी अगर एक्सेलरेशन यूनिडायरेक्शनल है और उसकी मैग्नीट्यूड चेंज नहीं हो रही तो इक्वेशंस ऑफ मोशन अप्लाई हो जाती हैं. तो जो इक्वेशंस हमने लिखी हैं वो सिर्फ तब अप्लाई होती हैं अगर एक्सेलरेशन यूनिफॉर्म होगा. तो इधर हम लिखेंगे इक्वेशंस ऑफ यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड इक्वेशंस ऑफ यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड इक्वेशंस ऑफ यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड motion are not applicable. Equations of uniformly accelerated motion are not applicable. और यहां पे equations of uniformly accelerated motion are applicable.
इसमें इक्वेशंस अप्लाई हो जाएंगी और इसमें इक्वेशंस अप्लाई नहीं होंगी. मेरे यहाँ तक क्लियर? जी सर. अच्छा अब हम एक एग्जांपल करते हैं इन इक्वेशंस की, फिर यहाँ से आगे मैं आपको कल एक और क्लास दे दूंगा, ठीक है ना? ठीक तो है आज सर. जो टू डी मोशन और प्रोजेक्टाइल मोशन एक ही चीज है? एक ही चीज है बेटा, वो जो कर्व पाथ पे मोशन होता है ना उसको हम कहते हैं मोशन ऑन अ कर्व पाथ अंडर यूनिफॉर्म ग्रेविटी. ठीक है सर. मोशन ऑन अ कर्व पाथ अंडर यूनिफॉर्म ग्रेविटी, ये इस तरह से चलता है. ठीक है जी, अब इसके आगे चलते हैं. वन सेकेंड बेटा, आई थिंक अयान एक बच्चा मुझे मैसेज कर रहा है, स्कूल का बच्चा है या अकेडमी का, आई हैव नो आइडिया. हमारी क्लास में भी एक अयान है ना. अच्छा जी चलें सर. चलें, एक क्वेश्चन है जो आपने आंसर करना है, यहीं से आगे फिर इंशाल्लाह कल कंटिन्यू करेंगे. ठीक है. अ स्टोन इज ड्रॉप्ड. आप लोगों के एग्जाम जो है मिड टर्म वो जनवरी में शिफ्ट हो गए हैं, मुझे नहीं पता इस बात का, टीचर्स को भी कुछ भी नहीं पता. सर अभी वो कह रहे हैं कि शायद 18 से ऑनलाइन होंगे असाइनमेंट्स की तरह. अच्छा, लेकिन कुछ बच्चे मुझे बता रहे थे तो आई हैव नो आइडिया. अच्छा मतलब होंगे, हाँ जी सर, लेकिन मुझे अभी अभी बहुत कुछ नहीं बताना. कंफ्यूजन है. अच्छा, अ स्टोन इज ड्रॉप्ड आई थिंक. फिर अगर ऑनलाइन होने तो एग्जाम थोड़े से टफ होने चाहिए और इस तरह के होने चाहिए कि अनसीन हो और बच्चे कॉपी पेस्टिंग बिल्कुल ना कर सकें, जैसे एग्जाम पास पेपर में से फिर नहीं होने चाहिए, अदरवाइज फिर बच्चे पास पेपर में से छापा मार लेंगे, है ना? जी सर, ऐसे ही करते हैं सब. नहीं, फिर एग्जाम टोटली अनसीन होने चाहिए. अ स्टोन इज ड्रॉप फ्रॉम अ हाइट ऑफ 100 मीटर. टेक जी एस, बेटा आपको किसी भी क्वेश्चन को करने के लिए ना 3 वेरिएबल्स चाहिए होते हैं. यू हैव 3 वेरिएबल्स, यू कैन सॉल्व द क्वेश्चन. वेन एवर यू गेट 3 थिंग्स द क्वेश्चन इज सॉल्व. तो आपके 3 वेरिएबल्स पूरे हो गए, क्वेश्चन हो गया. जी इज 9.81 मीटर पर सेकेंड स्क्वेयर. कैलकुलेट नंबर 1, टाइम इट टेक्स टू हिट द ग्राउंड. बेटा जो इक्वेशंस हमने सीखी है ना, इक्वेशन उसी में से लगेगी, जो भी लगेगी. फॉर एग्जाम्पल हमने 5 इक्वेशन सीखी है ना, 1, 2, 3, 4 और ये 5. फर्स्ट इक्वेशन ए इज इक्वल टू वी माइनस यू ओवर टी, दिस इज द फर्स्ट इक्वेशन. सेकेंड इक्वेशन एस इज इक्वल टू यू टी प्लस हाफ ए टी स्क्वेयर. थर्ड इक्वेशन एस इज इक्वल टू वी टी माइनस हाफ ए टी स्क्वेयर. फोर्थ इक्वेशन एस इक्वल टू वी प्लस यू ओवर टू इंटू टी. लास्ट इक्वेशन, बेटा मैंने सिर्फ ऑर्डर थोड़ा सा चेंज कर दिया, बट इट डजेंट मैटर. हमने जो ऑर्डर सीखा था ना उसमें हमने ये लिखा था फर्स्ट पे, हमने ये लिखा था सेकंड पे, हमने ये लिखा था थर्ड पे, हमने ये लिखा था फोर्थ पे, और फिफ्थ पे जो इक्वेशन है वो है जी 2as is equal to v square minus u square. So this is the fifth one. ठीक है बेटा? Yes, sir. अच्छा अब कितना टाइम लगेगा उसके लिए आप डेटा लिखें. ड्रॉप का मतलब क्या होता है, इनिशियल स्पीड क्या होगी बेटा जी अगर ड्रॉप हुआ है? जीरो जी बेटा, u होगा फिर 0 मीटर पर सेकेंड. एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, आपने डाउनवर्ड्स को प्लस लेना है माइनस लेना है, इट्स योर चॉइस. जनरली हम डाउनवर्ड को माइनस लेते हैं. तो ए इज इक्वल टू -9.81 मीटर पर सेकेंड स्क्वेयर. बेटा डिस्प्लेसमेंट को क्या लेंगे, -100 या +100, क्या कहती हैं आप? सिर्फ माइनस क्योंकि ऊपर से नीचे आ रही है. जबरदस्त, वेरी गुड वेरी गुड, आप सही कह रही हैं बेटा, उसको हम लेंगे -100.
हमने टाइम कैलकुलेट करना है. बेटा इन वेरिएबल्स के साथ कौन सी इक्वेशन यूज होगी, व्हाट डू यू थिंक? सर सेकंड वाली. हाँ जी, आपके पास यू है. हाँ बिल्कुल आप सही कह रही हैं, इक्वेशन सेकंड वाली यूज होगी. तो आप लिखें इक्वेशन. तो अभी जो इक्वेशन यूज होगी दैट वुड बी अच्छा अभी जो इक्वेशन यूज होगी उसमें अच्छा मुझे बच्चे कह रहे हैं कि कल की जो क्लास है ना मेरी 12 to 2 की उसमें मैं वेक्टर्स कराऊं फिर से. ठीक है सर. चलो अच्छा देखें, क्वेश्चंस कराऊं या कॉन्सेप्ट दोबारा कराऊं? आई थिंक क्वेश्चंस कराने चाहिए, है ना? जी सर, क्योंकि समझ आ जाता है लेकिन फिर क्वेश्चंस करते हुए हम लोग हाँ फंस हाँ जाते हैं. अच्छा देखें, एस इज इक्वल टू यू टी प्लस हाफ. अच्छा आज पता है आपने क्या करना है, आज जो लीनियर मोशन की वर्कशीट है ना जो एमसीक्यूज वाली है जिसके मैंने आंसर्स लिखे हुए हैं, आज आपने सिर्फ वो जी जी वर्कशीट करनी है, ठीक है? और कुछ नहीं. जो लीनियर ठीक मोशन है की सर. फर्स्ट वर्कशीट है वो आपने बैठ के करनी है, और मैंने पीछे उसके ना रीजनिंग लिखे हुए हैं, तो वो जब आपको कुछ नहीं आता तो वो आपने वैसे प्रीवियसली वो जो मैं रीजन देता हूँ साथ वो कुछ चैप्टर्स में यूज किए हैं या बिल्कुल नहीं यूज की? जी सर, मैंने मेजरमेंट सारे उसी से किया था जो आपकी रीजनिंग तो थी. आई थिंक दैट इज क्वाइट हेल्पफुल. अगर कुछ ना भी आता हो तो उससे देख के करते जाओ तो खुद ही समझ आने लग जाती है. यस सर. यू टी प्लस हाफ ए टी स्क्वायर, वो मैंने काफी मेहनत करके लिखी है और हर एक क्वेश्चन की उसमें है एक्सप्लेनेशन और काफी सही एक्सप्लेनेशन है उसमें. अच्छा जी सर. यू टी प्लस हाफ ए टी स्क्वायर. अच्छा ये मैंने ए वन के भी सब क्वेश्चन की लिखी हुई है, ए टू की भी लिखी हुई है, तो आई थिंक बच्चा अगर कुछ मिस भी कर दे तो वर्कशीट में से अगर वो रीजनिंग देख के करता जाए तो एट द एंड उसके कॉन्सेप्ट बन जाते हैं ऑटोमेटिकली, क्योंकि ए लेवल में ना कॉन्सेप्ट प्रॉब्लम सॉल्विंग से बनते हैं, क्लास से ज्यादा वो जो आप खुद बैठ के प्रॉब्लम्स करते हैं फिर उसकी रीजंस देखते हैं उससे आपके बेहतर कॉन्सेप्ट बनते हैं. आपके यस सर. मेजरमेंट में क्लास में शायद इतने अच्छे कॉन्सेप्ट नहीं बने होंगे जितना वर्कशीट करके बने होंगे. यस सर. ए लेवल इसी तरह चलता है, ए वन खास तौर पे. अच्छा अब अगर हम इसमें वैल्यूज पुट करते हैं, ये बन जाएगा -100 इज इक्वल टू यू की जगह 0 आ जाएगा प्लस हाफ इंटू -9.81 इंटू टी स्क्वायर. तो -100 इज इक्वल टू -4.9 टी स्क्वायर. तो टी इज इक्वल टू 100 ओवर 4.9 अंडर रूट. बेटा इसका आंसर बताओ. सर एक सेकंड, मैं कैलकुलेटर पे करती हूँ. जी जी बेटा. सर 4.517 517 और ये हो गया सेकेंड्स. मेरा क्वेश्चन का बी पार्ट ना आप खुद करके दिखाएंगे. क्वेश्चन का बी पार्ट है फाइंड द स्पीड विद विच इट विल hit the ground. Find the speed with which it will hit the ground. So you have to find the speed जिसके साथ वो ग्राउंड को हिट करेगा. हाँ जी हो गया? नहीं सर. ये आपने खुद करना है बेटा जी. ठीक है सर. सॉरी मुझे थोड़ा सा टाइम देना चाहिए आपको ना. चलें करें.
44.31. चलें अब ये मैं करता हूं ना, देखते हैं क्या आता है। टी की जगह अब वी फाइंड करना है ना, तो बेटा फिर इक्वेशन कौन सी यूज की है? सर मैंने फर्स्ट की थी। तो फिर एक मिस्टेक है उसमें, अगर मैं कहूं वो ये कि जो आपने टी यूज किया था वो आपने खुद फाइंड किया था या गिवन डेटा में था? हमने खुद फाइंड किया था। तो अगर आपका पहला पार्ट गलत हो गया तो दूसरा पार्ट जी सर गलत हो जाएगा फिर से। फिर तो अब अगर मैं देखें, मैं जो यूज कर रहा हूं उसमें मैं कोई अपनी कैलकुलेटेड वैल्यू यूज कर रहा हूं? देखें, यू मैंने कैलकुलेट किया या एग्जामिनर ने दिया, आप क्या कहती हैं? यू सर एग्जामिनर ने। ए एग्जामिनर, एस एग्जामिनर, क्या इस डेटा में कोई मिस्टेक का चांस है? नहीं सर। लेकिन जो आपने किया है उसमें है ना मिस्टेक का चांस? यस सर। तो व्हेन यू हैव ऑप्शन, देखें कभी कभी तो आपके पास डेटा डेटा में चॉइस नहीं होगी एंड यू हैव टू यूज, यू आर रिस्ट्रिक्टेड यूज द ओनली मेथड। लेकिन जब आपके पास चॉइस होगी तो यू हैव टू गो विद द मेथड। जब चॉइस हुआ करेगी तो यू हैव टू गो विद द मेथड जिसमें आप गिवन डेटा यूज करें। तो फिर सर लास्ट इक्वेशन यूज करेंगे? हाँ, हो सकता है आंसर अभी तो सेम आ जाए लेकिन जब आप पेपर करेंगी तो हमें क्या पता आपने ए पार्ट, देखें ए पार्ट का आंसर आप बी पार्ट में यूज कर रही हैं, अब वहां पे आप श्योर तो नहीं है ना कि आपने ए पार्ट ठीक किया हुआ है, तो बी और ए पार्ट शुड बी इंडिपेंडेंट। अच्छा अब टू एस, अगर आपके पास ऑप्शन है तो ऑलवेज यूज द गिवन डेटा, वी स्क्वायर माइनस यू स्क्वायर, 2 × -9.81 - 100 इज इक्वल टू वी स्क्वायर माइनस जीरो स्क्वायर, तो इट इज 2 × -(-) प्लस हो जाएगा और स्क्वायर खत्म करना है तो अंडर रूट। बेटा आंसर बताओ क्या आ गया वी का? सर एक सेकंड में कर रही हूँ। जी जी बेटा, वी का आंसर सर 44.27 44.3 और ये मीटर पर सेकंड। ठीक है बेटा जी, इसके आगे इंशाल्लाह हम कल करते हैं। ठीक है सर, थैंक यू सो मच। आप टाइम बता देंगे फिर कल का? सेम टाइम, अभी आज कितने बजे हमने क्लास ली है? 7 बजे पे ना, कल भी 7 बजे सेम टाइम। थैंक यू सो मच सर। नो नो इट्स ऑल राइट, मेरी ड्यूटी है बेटा, अगर आपको कुछ नहीं आता तो मेरा काम है आपको करवाना। चलो बेटा टेक केयर, खुदा हाफिज। अल्लाह हाफिज। आपने लोगों ने अपने क्लास में लिए